बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं असद रहीम और आप देख रहे हैं असद रहीम फूड सीक्रेट्स। तो आज मैं आपकी खिदमत में लेकर आया हूं घर का आजमाया हुआ नुस्खा। खांसी हो या गला ख़राब हो उसके लिए बेहतरीन रेमेडी। हाँ जनाब, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। 5 से 7 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है ये रेमेडी। बनाना बहुत ही आसान है और बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और ये कैसे बनाई जाती है, तो चलें आज की रेमेडी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने फ्राई पैन के अंदर 1 गिलास पानी लेंगे। अपने फ्लेम को हमने ऑन कर लिया है। देखें हल्का हल्का हमारा पानी भी जोश मार रहा है। इसके अंदर शामिल करेंगे अदरक, थोड़ा सा लेमन, तकरीबन 3 से 4 मिनट के लिए इसे पकाएंगे अदरक को। और हाफ चुटकी हल्दी हमने इसमें शामिल की है। आप चाहें तो इसके अंदर लहसुन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लहसुन की कलियां साबुत। जब जैसे ही मौसम तब्दील होता है या सर्दी आना या गर्मी आना शुरू होती है तो गला ख़राब हो जाता है, गले में ख़राश हो जाती है, उसके लिए बेहतरीन रेसिपी है ये। क्योंकि मेरा आज ख़ुद का ही गला ख़राब था तो मैंने रेमेडी बनाई है, तो मैंने कहा शेयर करता जाऊं अपने प्यारे प्यारे दोस्तों के साथ। अभी भी मेरा गला ख़राब ही है। तकरीबन 2 से 3 दफ़ा इस्तेमाल करने के बाद गला सेट हो जाता है। हाफ चुटकी नमक जाएगा इसमें। चम्मच की मदद से इसे मिक्स करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी रेमेडी बनकर तैयार हो चुकी है। अभी आपको सर्व करके दिखाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अंदर शामिल करेंगे लेमन जूस। आज की रेसिपी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।